बेचारी एक बिल्ली परेशान होकर अपने मालिक से दूर भाग रही थी। तभी उसका मालिक उसके पीछे डंडा लेकर भागता है। बेचारी बिल्ली को उसका मालिक मार देता है और तभी एक खरगोश सामने से दौड़ता हुआ आता है और बिल्ली को उठाकर अपने घर पर ले जाता है। वह बिल्ली के लिए मछली पकड़ने जाता है और मछली पकड़ के वापस घर आ जाता है और मछली पकाने लगता है। मछली पकाने के लिए खराब। अगर आप देखना चाहते हो बिल्ली जिंदा है तो उससे पहले लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। अब बिल्ली और खरगोश मछली खाने। बिल्ली और खरगोश के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर बनता है।